कई बार आपने सुना होगा कि चलने फिरने या फिर उठने बैठने पर हड्डियों के चटकने की आवाज आती है, लेकिन ऐसा क्यों होता है? क्या यह कोई गंभीर बीमारी का लक्षण है या फिर ये ऐसे ही आपके शरीर में हो जाता है? दोस्तों, मेडिकल भाषा में इसे क्रेपिटस कहा जाता है। ये समस्याओं जोड़ों के भीतर पाए जाने वाले द्रव में हवा के छोटे छोटे बुलबुले फूटने के कारण होती है, और यह बुलबुले फूटते हैं तो आवाज आती है। लेकिन आपको बता दूं कि इस बात का संकेत ये होता है कि आपके जोड़ों में लुब्रिकेंट की कमी है। यानी कि आप जब हड्डियां अपनी मोड़ते हैं, यानी कि अपने हाथ अगर आप मोड़ेंगे तो जो जोड़ है यानी कि जो जॉइंट है वहां पर लुब्रिकेंट यानी घर्षण बहुत ज्यादा हो रहा है। इसीलिए आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि यह समय रहते अगर आप सावधानी बरतते हैं तो आपके लिए अच्छा है, नहीं तो यह समस्या आगे जाकर बहुत बड़ी मुसीबत बन सकती है। आपकी भी हड्डियों के चटकने की आवाज अगर आपको सुनाई देती है तो दोस्तों, ये शायद ऑर्थराइटिस का संकेत हो सकता है। ऑर्थराइटिस एक तरह का गठिया रोग है जिसमें हड्डियों के सिरों पर लचीले ऊतकों की संख्या कम हो जाती है, जिससे घुटनों के जोड़ों पर मौजूद कार्टिलेज धीरे धीरे घिसने लगता है और इसकी वजह से ही आवाज आती है। कई बार किशोरों और बच्चों की हड्डियों में भी आवाज आने लगती है, लेकिन यह कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि हड्डियों में वायु भर जाती है, हवा भर जाती है, जिस वजह से बबल्स बनते हैं जो टूटते भी हैं और उनकी वजह से ही आवाज आती है। ऐसे में दोस्तों, जो आपके शरीर में सबसे ज्यादा कमी होती है उस समय होती है कैल्शियम की, और ऐसे में आपके शरीर पूरी तरह से हड्डियों से ही वह कैल्शियम निचोड़ता है, जिसकी वजह से आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और इसकी वजह से आपको ऑर्थराइटिस यानी कि गठिया रोग भी हो सकता है, और जोड़ों में दर्द, कमर दर्द, बदन दर्द, इन सभी समस्याओं से आपको जूझना पड़ सकता है। ऐसे में जितना हो सके कैल्शियम वाला फूड खाइए और कैल्शियम की चीजें लीजिए, इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो अगर आपको हमारी ये खास जानकारी या वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।